अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर मिर्ज़ा अमनान अपने यूट्यूब चैनल आउटलाइन कंस्ट्रक्शन के साथ। दोस्तों आज एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। ये हमारी केबी डेयरी फील्ड में हमारा वे ब्रिज का काम चल रहा है जो अभी एक्सकवेशन के मरहल में है, तो जिसको हम कांटा भी कहते हैं। तभी इसकी एक्सकवेशन का काम जो है स्टार्ट किया हुआ है हमने। थोड़ी सी इसकी डिटेल मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि इसकी लंबाई जो हमारी वे ब्रिज की होगी ये 62 फीट 2 इंच होगी और इसकी जो हमने विड्थ रखी हुई है 12 फीट 2 इंच है। 12 फीट 2 इंच जो हमारा आउटर साइड होगी और जो 62 फीट 2 इंच है वो हमारी आउटर साइड होगी लेंथ वाइज। और अंदर जो इसका साइज़ होगा वो 60 फीट 2 इंच होगा और जो हमारी इसकी चौड़ाई होगी वो 10 फीट 2 इंच होगी। लंबाई बिल्कुल आप देख सकते हैं कि इसकी एक्सकवेशन का लेआउट किया हुआ है हमने। ये बिल्कुल हमारा जो फ्रंट का गेट है हमारा उसके बिल्कुल सामने इसका लेआउट किया गया है 120 फीट जगह छोड़ के, ताकि गाड़ी वगैरह आए तो सीधी गेट से एंटर होके ये कांटे से फिट करा के सीधी आगे की तरफ निकल जाएं। जो हमारे शेड आपको पीछे नज़र आ रहे हैं। तो अभी एक्सकवेशन जो है इसकी जो सेक्शन है वो भी इसकी तस्वीर भी मैं इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा। इसका जो डिज़ाइन है इसकी एक्सकवेशन जो है वो आप दो फीट हमारा इसका है, इसके नीचे बजट डलेगा हमारा और उसके बाद हमारा 9 इंच इसके ऊपर वीसी होगी। इसके बाद हमारा आरसीसी बेड 1 फुट इसकी डेप्थ होगी। उसके बाद जो हमारी जो पर्दियों का साइज़ होगा जो हमारी इसके आउटर वाल्स होंगे आरसीसी उनका हमारा बेड से 6 फीट 2 इंच इसकी हाइट होगी टोटल। तो अभी इसका एक्सकवेशन मुकम्मल होने के बाद इसकी ट्रिमिंग ड्रेसिंग का काम हमारा चल रहा है। जैसे इसका बेड तैयार होगा तो इंशाल्लाह हम जो ऊपर इसके बज्जर है वो कंपैक्शन के बाद बज्जर हम इसके ऊपर लेकर आना शुरू करेंगे। अभी इसकी जो लेवल वगैरह देख के इसकी फ़ाइनल जो डेप्थ है उसको हम दोबारा रीचेक करेंगे। जी दोस्तों देख सकते हैं आप कि ये हमारे जो स्केल है यहाँ पे लगना, उसके लिए हमारा जो यहाँ पे ड्रेसिंग और ट्रिमिंग का काम था वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया है। अभी फर्दर इसका प्रोसेस होगा कि हमारा ये जो बज्जर आया हुआ है बज्जर इसके ऊपर डलेगा खाके के साथ मिक्स होके। तो अभी इसका 70-30 इसकी रेशो रखेंगे। तो अभी ये बज्जर आप देखें कि ये जो हमने मंगाया 1.5 इंच का बज्जर मंगवाया हुआ है। तो बज्जर भी जो है आप कांटे के लिए जब भी मंगवाएं तो अच्छी क्वालिटी का मंगवाएं, क्योंकि लोड बेरिंग चीज़ है, मटेरियल है। तो इसको जब हम 70-30 मिक्स करके डालेंगे तो इसको इंजीनियरिंग मिक्स कहते हैं। वैसे जो हमारे इंजीनियरिंग के लैंग्वेज में इंजीनियरिंग मिक्स इसको कहते हैं। तो इंशाल्लाह इसके बाद इसकी पहले हम नीचे से इसकी जो है कंपैक्शन करवाएंगे। कंपैक्शन के बाद फिर जो हमारा 2 फीट डेप्थ में हमारा जो बज्जर है वो डलेगा हमारा खाके के साथ मिक्स होके। बेसिकली तो ये हमारे जो डिज़ाइन में था वो सैंड के साथ मिक्स होके था, लेकिन मैंने इसको थोड़ा चेंज करवाया कि ये खाका जो है हमारा इसकी स्ट्रेंथ जो है इसके साथ काफ़ी अच्छी हो जाती है, बॉन्ड अच्छा बन जाता है। तो इस वजह से थोड़ी सी इसमें ये चेंजिंग करवाई। तो अब इसमें फुट की 2 लेयर डलेंगी इसकी बजर की। तो इसको हम जो 1 फीट लेयर डाल के तो इसको पहले इसको कंपैक्ट करेंगे। उसके बाद जो हमारी 95% हमारी जो कंपैक्शन हमें चाहिए उसके बाद फिर हम उसके ऊपर दूसरी लेयर डाल के फिर उसको कंपैक्ट करेंगे। तो इसके बाद फिर जो हमारा ये सिस्टम है तो इंशाल्लाह वो शुरू करेंगे। कंपैक्शन का जो प्रोसेस है वो भी स्टार्ट है। तभी ये हमने सॉलिड मट्टी तक इसकी एक्सकवेशन करवाई थी, लेकिन एहतियाती तौर पे दोबारा इसको कंपैक्टर इसके ऊपर चला रहे हैं ताकि जो कमी पेशी हो वो हमारी जो कंपैक्ट हो के वो भी क्लियर हो जाए। तभी इसके पास अभी बजर का जो फर्स्ट उसकी जो लेयर है इसका भी काम शुरू है। इसको इसके ऊपर लेवल के निशान लगा के 1 फुट हाइट में तो ये बजर इसके ऊपर ले करके उसके ऊपर इसके ऊपर खाका डाल दिया गया है। खाका डाल के इसको कुछ टाइम के लिए छोड़ा जाता है ताकि जो खाका है वो अच्छी तरह से जो हमारा बज्जर है उसके अंदर चला है। रोड्स पे आपने देखा होगा आमतौर पे जिस तरह से जो प्रोसेस होता है इस तरह से सेम यहाँ पे हमारा प्रोसेस जो हमने चलाया हुआ है, ताकि जो इसकी जो खाका इसके अंदर अच्छी तरह से चल जाए, इसकी जो अंदर फिलिंग हो जाए खाके की और जो इसमें खला वगैरह है वो भी फिल हो जाए। फर्स्ट लेयर डालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लगा के इसके ऊपर दोबारा हम प्लेट कंपैक्टर चलाएंगे ताकि इसके जो आपस में बॉन्ड इसका अच्छी तरह से बन जाए, जो बज्जर है वो कंपैक्ट हो जाए अच्छी तरह से। फर्स्ट लेयर को भी हम कंपैक्ट करवा रहे हैं प्लेट कंपैक्टर के साथ और उसके बाद हम दूसरी जो लेयर होगी इंशाल्लाह उसको भी इसी तरह से कंपैक्ट करवाएंगे। फर्स्ट लेयर डालने के बाद इसके ऊपर
जो हमारा खाका डालने के बाद इसको कॉम्पैक्ट करने के बाद हमारा कुछ सरफेस हमारा इस तरह से नज़र आ रहा है। अभी हमारी जो दूसरी लेयर है इसके ऊपर उसके अभी लेवल वगैरह लगा दिए गए हैं और इसका जो बजर लेयर का काम है वो स्टार्ट हो गया है। तो अभी एक साइड से शुरू करके तो अभी इंशाल्लाह दूसरी तरफ जाएंगे। हमारी जो इसकी डेप्थ है, इसकी विड्थ है हमारी 15 फुट है और इसकी जो डेप्थ आपको मैंने बताई 65 फिट है। 65 फिट में से इसका ऑफसेट निकलेगा जैसे ही हमारा बजर का, हमारी लीन का और हमारे जो आरसीसी बेड है उसका, तो ऑटोमेटिकली हम जो है 62 फीट 2 इंच जो हमारा आउटर साइड बजती है हम वहाँ पे आ जाएंगे। तो अभी एक्सीवेटर के मदद से ये कुछ बजर इसमें डाल रहे हैं ताकि हमारा काम थोड़ा स्पीड अप हो। और अभी आप देख सकते हैं कि अभी इसमें दूसरी लेयर जो है इसके लिए बजर डाला जा रहा है। सेकंड लेयर हमारी बजर की डाल के तो उसके ऊपर भी जो प्लेट कम्पैक्टर के साथ कम्पैक्शन करवाई जा रही ताकि बाउंड अच्छी तरह बन जाए और ऊपर की सतह जो है बिल्कुल वो स्मूथ हो जाए। इसके बाद हमारा पीसीसी का इंशाल्लाह प्रोसेस शुरू होगा। दोनों लेयर डालने के बाद हमारा जो पीसीसी का जो प्रोसेस है वो हमारा स्टार्ट है। इसमें हमने इसकी हाइट जो है पीसीसी की वो 2 किस्म की रखी हुई है। हमारी जो 4 ऐसे पॉइंट हैं जहाँ पे हमारी पीसी जो है 9 इंच होगी और 3 पॉइंट ऐसे हैं जहाँ पे हमारी पीसी है वो 6 इंच होगी। अब इसका पीसी के बाद पीसीसी करने के बाद ये हमारा इसके ऊपर हम लेआउट कर रहे हैं ताकि जो हमने इसके ऊपर स्टील फिक्सिंग का काम स्टार्ट करना है वो बिल्कुल उसके हिसाब से हो। ये हमारा आप देख सकते हैं कि ये हमारी इसकी विड्थ जो है ये हमारी 12 फीट 2 इंच होगी बार बार और ये जो हमारी इसकी लेंथ है ये हमारी 62 फीट 2 इंच होगी। तो अभी इसका गुनिया वगैरह करके तो अभी इसका डोरियाँ वगैरह इसकी डोरियों से निशान लगाए जा रहे हैं ताकि स्टील बांधने के लिए इसमें आसानी हो और हमारी जो शटरिंग है वो भी बआसानी इसके बाद इसके ऊपर लग सकते हैं। अभी इसके ऊपर हमारा 1 फीट हाइट में हमारा आरसीसी बेड डलेगा। ज़ाहिर सी बात है बेड डालने से पहले इसका स्टील बनेगा सारा और जो हमारी साइड की जो हमारी पर्दियाँ हैं उसका स्टील भी इसी बेड में से निकलेगा। तो अभी ये स्टील जो है उसका लेआउट के हिसाब से अभी इसकी कटिंग हो रही है। तो अभी जैसे ही इंशाल्लाह इसकी कटिंग वगैरह हो के जब स्टील का काम प्रोसेस शुरू होगा तो इंशाल्लाह वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ये इसका सेक्शन और लेआउट प्लान। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।